हम आराम से चलेंगे, कोई हड़बड़ी हमको नहीं है। गाना बजा लीजिए तो ठीक है, नॉर्मल में ठीक नहीं आएगा। हिंदी गाना बजा लीजिए ब्लूटूथ कनेक्ट करना पड़ेगा। नींद नहीं आएगा, आप कीजिए, सोइए। आप गाना बजा लीजिए ना, कोई दिक्कत नहीं है, अच्छा रहेगा। फिर रुकना पड़ेगा हमको। अच्छा रुक के करते हैं स्टार्ट, म्यूजिक स्टार्ट करते हैं।